नमस्कार। मैं सुरेश पुष्पाकर इंडियन मीडिया वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से मन की चौपाल कवियों के साथ इस कार्यक्रम में आज जो हमारे साथ कविगण उपस्थित है इस मंच पर उन सबका हार्दिक स्वागत करता हूं अपनी तरफ से भी और इंडियन मीडिया वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से। तो सबसे पहले आज के कार्यक्रम में मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवि जुड़े हैं विजय कपूर जी। विजय कपूर जी, आपका जी, इस मंच पर हार्दिक स्वागत है। धन्यवाद पुष्पाकर जी। तो मैं शुरू करता हूं। मेरी पहली कविता है जो कुछ सिरजा है। कि नैराश्य बोध या विवशता बोध से जो कुछ सिरजा है तुमने, वो तुम्हारे अंतर संबंध के दायरों से झांकने लगा है बाहर। नैराश्य बोध या विवशता बोध से जो कुछ सिरजा है तुमने, वो तुम्हारे अंतर संबंध के दायरों से झांकने लगा है बाहर। तुम्हारी रुचियों और संस्कारों का क्या हुआ? तुम्हारी रुचियों और संस्कारों का क्या हुआ? क्यों डगमगाई तुम्हारी आंतरिक व्यवस्था कि तुम मुठभेड़ कर बैठे अनुभवों से? कि तुम मुठभेड़ कर बैठे अनुभवों से कुछ समय उधार ले लेते, कुछ समय उधार ले लेते। देखते तार पर सधी चलती हुई गिलहरी को, देखते तार पर सधी चलती हुई गिलहरी को, जो नहीं छोड़ती अंतर्धाराओं से अपना लगाव और उनका फैलाव। जो नहीं छोड़ती अंतर्धाराओं से अपना लगाव और उनका फैलाव। दूसरी, पसर आया। तुमने मेरे मन में वो सब उदित कर दिया जिन्हें बांधे रखने का धैर्य जुटा ही नहीं पाता मैं कभी। दीर्घ संचित असत्य ने अंतर विरोध पर चढ़ा दिया पता नहीं कौन सा लेप, चढ़ा दिया पता नहीं कौन सा लेप कि मैं छोड़ चुका हूं किसी भी विकल्प की तलाश और हो गया हूं भागीदार। अपनी सक्रियता को प्रसन्नता से नष्ट करता हुआ देता रहता हूं बलि नैतिक आदर्शों की। अपनी सक्रियता को प्रसन्नता से नष्ट करता हुआ देता रहता हूं बलि नैतिक आदर्शों की। मुझे ये एहसास ही नहीं होता, मुझे ये एहसास ही नहीं होता कि क्या कुछ मर चुका है मेरे भीतर और पसर आया मेरे कांधों तक, जो मुझे अब कतई बोझ नहीं लगता, जो मुझे अब कतई बोझ नहीं लगता। अगली कविता, ईश्वर को क्या पड़ी है। कि उसकी गूंज के अभी पर नहीं निकले थे, उसकी गूंज के अभी पर नहीं निकले थे कि एकांत बैठा था शांत, कि एकांत बैठा था शांत आने वाले खतरों से महफूज। जिनके बारे में वो ये जिनके बारे में वो ये नहीं जानता था कि वो आधमकते हैं बिना न्योता दिए, कि वो आधमकते हैं बिना न्योता दिए। वो सब का सब भी नहीं मिलता जिसकी प्रार्थना करते हैं हम ईश्वर से रोज बरोज। वो सब का सब भी नहीं मिलता जिसकी प्रार्थना करते हैं हम ईश्वर से रोज ब रोज। रोज ब रोज कोई लाए भी तो हिम्मत कहां से लाए। और ईश्वर को भी क्या पड़ी है कि वो सुनता ही जाए। वो अक्सर लिखता रहता है कोई इबारत दीवार के उस ओर झांकने की। वो अक्सर लिखता रहता है कोई इबारत दीवार के उस ओर झांकने की, जिसकी गहमा गहमी से महफूज रहती हैं उसकी आंखें। सपनों का सच होना, सच का सपनों में खोना, है ना पहेली। ईश्वर को क्या पड़ी है कि वो सुलझाए, ईश्वर को क्या पड़ी है कि वो सुलझाए। और अंत में, सिसकी किसकी है। ये तो जरूरी नहीं कि चीख चिल्लाने से ही सुनाई पड़े, ये तो जरूरी नहीं कि चीख चिल्लाने से ही सुनाई पड़े। वो जो अंधेरे तुम्हें घेरे रहते हैं उन्हें भी तो सुनो। ये तो जरूरी नहीं कि चीख चिल्लाने से ही सुनाई पड़े। वो जो अंधेरे तुम्हें घेरे रहते हैं उन्हें भी तो सुनो। देखो तो सरसराहट को कि किसकी है, देखो तो सरसराहट को कि वो किसकी है। सिसकी किसकी है जो चाहती है तुम सुन और देख सको, हो रही जलन को सेक सको। बहुत धन्यवाद। बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत बहुत ये खूबसूरत कपूर जी। कविता।
आपने बहुत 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 खूबसूरत बहुत अपनी सुंदर रचना जी, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। इस मंच पर हमारे साथ साझा की। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवित्री जुड़ी हैं रश्मि शर्मा जी। तो रश्मि शर्मा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच जी, बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया जी। पेशे खिदमत है एक गजल। उजली हो या काली मिट्टी, मैंने अपनी गूंधी मिट्टी। उजली हो या काली मिट्टी, मैंने अपनी गूंधी मिट्टी। मिट्टी में ही मिल जाना है, तेरी हो या मेरी मिट्टी। माँ होती तो कह देती मैं, फिर से गूंधो मेरी मिट्टी। कब से मिट्टी मांग रही है, लम्हा लम्हा झरती मिट्टी। जाने क्या क्या लिख डाला है, जाने क्या क्या लिख डाला है, माँ ने दी थी कोरी मिट्टी। सारा सावन पीकर सूखी, जन्मों की है प्यासी मिट्टी। कैसे प्यास मिटे सावन की, कैसे प्यास मिटे सावन की, हिस्से में है सूखी मिट्टी। गीली लकड़ी सी सुलगी है, रखकर तुझसे दूरी मिट्टी। तुझसे दूरी कैसे झेलूं, तू तो मेरी उजली मिट्टी। उसको मेरी याद आती है, उसको मेरी याद आती है, खत में रखकर भेजी मिट्टी। दो बूंदों से खुर जाती है इन आंखों की कच्ची मिट्टी। दो बूंदों से खुर जाती है इन आंखों की कच्ची मिट्टी। कब तक मेरा बोझ सहेगी, एक दिन होगी हल्की मिट्टी। कब तक मेरा बोझ सहेगी, एक दिन होगी हल्की मिट्टी। मुझ में है कुछ महका महका, मुझ में है कुछ महका महका, मुझ में है कुछ तेरी मिट्टी। वाह। बहुत शुक्रिया जी। पूजा घर का दोष नहीं है, मेरी थी रेतीली मिट्टी। बिरहन की बिरहा सी दह के, कब तक रहती ठंडी मिट्टी। रश्मि सी मिट्टी जन्मी है, वाह। रश्मि सी मिट्टी जन्मी है, माँ तेरी थी कैसी मिट्टी। हम्म। बहुत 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 अच्छे, बहुत बहुत खूबसूरत बढ़िया। रश्मि शर्मा जी, बहुत बहुत अच्छी, आपने बहुत बहुत शुक्रिया। खूबसूरत रचना हमारे बहुत साथ मंच पर साझा की। सुंदर इसके रचना। लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवित्री जुड़ी हैं गीता मांजरी जी। गीता मांजरी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। धन्यवाद सर। आज अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस पर संसार के सभी जननी जगत को मेरा अर्घ्य। सबसे ज्यादा झूठ बोलती मेरी माँ, सबसे ज्यादा झूठ बोलती मेरी माँ। सच कहने को हमें सिखाती मेरी माँ। अ आ क ख शब्द कहानी पढ़ न पाती अनपढ़ माँ, लेकिन बोल बोले से पहले भाव समझती मेरी माँ। वाह। वाह दर्द से रोना, भूख का रोना, फर्क सहज समझती माँ। वाह जी वाह। शुक्रिया। कभी तमाचा जड़ देती है, कभी छड़ी लगा देती है, लेकिन चोट कभी ना आती। फोर्स मास के गुणा भाग में माहिर है विज्ञानी माँ। मीठी जलेबी मीठे आम रोज कह देती मुझे न भाता। अपना हिस्सा किसे खिलाती, सभी जानते झूठी माँ। सुंदर। सबसे ज्यादा झूठ बोलती मेरी माँ, सच कहने को हमें सिखाती मेरी माँ। मुझे पता है प्याज आटे दाल की महक, भरी हाथों का काला टीका, माथे की एक कोने में कभी नहीं मिलेगा मुझको। फिर भी अक्सर अनजाने में आकाश की ओर उठ जाते हैं मेरे हाथ। शायद माँ कभी हाथ बढ़ाकर कभी थाम ले मेरे हाथ।
वाह, बहुत वाह, अच्छी, बहुत बहुत बढ़िया। खूबसूरत। बहुत बढ़िया जी। मंजरी जी, आपने बहुत खूबसूरत रचना हमारे साथ साझा की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कभी जुड़े हैं पालम सैनी जी। पालम सैनी जी, आपका नमस्कार बहुत बहुत स्वागत। स्वागत है इस मंच पर। नमस्कार सर, आप सबका स्वागत है। और एक छोटी सी छोटे पैर की गजल आपके सामने रख रहा हूं। कमाल कह दिया, इसका उन्वान है कमाल कह दिया। मैंने जब सीधे दिल का हाल कह दिया, मैंने जब सीधे दिल का हाल कह दिया, उसने मेरे कलाम को कमाल कह दिया। वाह, शुरू किया ही था मैंने दिल का अफसाना, उसने तपाक तपाक से रंजिशो मलाल कह दिया। मैं इबादत की हद तक चाहने लगा उसे, उसने इसे जज्बात का उछाल कह दिया। हम्म, मुझे उम्मीद थी उसका दिल पिघलेगा एक दिन, मुझे उम्मीद थी कि उसका दिल पिघलेगा एक दिन, चाहत को दीवानेपन की मिसाल कह दिया। क्या बात। मैं जान निसार करने की बातें करता रहा, हम्म, मैं जान निसार मैं जान निसार करने की बातें करता रहा, मुंह फेर कर फिजूल का ख्याल कह दिया। हम्म, रहा मैं जिंदगी भर उसी के ख्यालों में, पल भर में उसने मुझे जी का जंजाल कह दिया। क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे। इजाजत लड़खड़ाने की न मिली मैखाने में, हम्म, इजाजत लड़खड़ाने की न मिली मैखाने में, साकी ने उसको हल्का सा भूचाल कह दिया। करने लगा खुद को उसके हवाले जब, मैं करने लगा खुद को उसके हवाले जब, इसमें भी है मेरी कोई चाल कह दिया। क्या बात है। मैं किसी महबूब की बात नहीं करता हूँ, मैं किसी महबूब की बात नहीं करता हूँ, जमाने की बात करता हूँ, मेरे हर जवाब को जिसने सवाल कह दिया। वाह, मैंने सीधे दिल का हाल कह दिया, उसने मेरे कलाम को कमाल कह दिया, उसने मेरे वाह, वाह, वाह। कलाम को कमाल कह दिया। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत रचना पालम सैनी जी, आपने हमारे साथ इस मंच पर साझा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। धन्यवाद। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवित्री जुड़ी हैं विमला गुगलानी जी। विमला गुगलानी जी, आपका इस मंच पर बहुत बहुत स्वागत है। जी धन्यवाद सर। और बहुत बहुत सभी साहित्यकारों को मेरा नमस्कार। आजकल भारत में वोट की ज्यादा चर्चा हो रही है, तो मेरी कविता वोट पर ही है। उंगली की ताकत का प्रयोग करो, वोट करो, वोट करो, वोट करो। मेरा मतलब वोट करने से है। इसका मेरी कविता का शीर्षक है पावन त्योहार। मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार, ये तो है जनता का दरबार, मतदान का आया पावन त्योहार, मतदान का आया पावन त्योहार। जाति धर्म को नहीं देखना, जाति धर्म को नहीं देखना, रिश्वत दारू रिश्ते में उलझ न जाना, लोकतंत्र को हमें बचाना। धन्यवाद। लोकतंत्र को हमें बचाना, देश को है समृद्ध बनाना, मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। अगर हम आज सजग ना हुए, देश गीता, सॉरी सॉरी, विमला जी, विमला जी, आप जरा होल्ड करें, होल्ड करें, होल्ड करें। आप अनम्यूट करें जरा अपने आप को, आप म्यूटेड है। हाँ, जी जी, सॉरी सॉरी, ये ना अब ठीक, अब
कुछ अब पीछे ठीक है? बैकग्राउंड में आवाजें आ रही थी, मैं अनम्यूट करना चाह रहा था उन्हें, वो गलती से क्लिक उधर हो गया। ये प्रदीप जी, अब आप जरा ध्यान रखें अपने यहाँ से, आपके पीछे से आवाजें आ रही हैं, प्लीज। मेरा तो ठीक था मेरे ख्याल में, है ना? जी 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 जी। ठीक। आप हाँ एक बार जी, हाँ दोबारा रखें प्लीज, सॉरी। हाँ जी। शुरू करूं, फिर से शुरू करूं? जी जी जी। हाँ जी। मेरा, हमारे देश में आजकल भारत में वोटों की बात चल रही है, तो मेरी कविता सर वोट पे ही है। उंगली की ताकत का प्रयोग करो, वोट करो, वोट करो, वोट करो। तो कविता का शीर्षक है पावन त्योहार, मतदान का पावन त्योहार। मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। ये तो है जनता का दरबार, मतदान का आया पावन त्योहार। जाति धर्म को नहीं देखना, दारू रिश्वत रिश्ते में उलझ न जाना। लोकतंत्र को हमें बचाना, देश को हमें समृद्ध बनाना। मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। गर हम आज सजग न हुए, देश हमारा लुट जाएगा। देश धर्म के हवन कुंड में हम सबको बनना हिस्सेदार। मतदान का आया पावन त्योहार। अमर रहे गणतंत्र हमारा, सब मिलकर जयगान करें। कोई भी बटन दबाकर हम सब सपनों को साकार करें। मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। सुबह सवेरे बूथ पे जाना, प्रलोभन में मत आ जाना। सुयोग्य पात्र को चयन है करना, वोट देने सबको आना। नहीं चलेगा कोई बहाना, मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। घोटालों को दूर भगाना, भ्रष्टाचारियों को सजा दिलवाना। राम राज्य है हमको लाना, हमको तो है देश बचाना। मतदान का मिला अधिकार, आओ चुने अपनी सरकार। ये तो जनता का दरबार, आया पावन ये त्योहार, आया पावन ये त्योहार। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत रचना अ, विमला गुगलानी जी आपने धन्यवाद जी, आज धन्यवाद के इन चुनावों के संदर्भ में जी। रखी है कि किस तरह से जनता को अपने चुनावों का, अपने मत का जो है वो उपयोग करना चाहिए उस पर। तो इसके बाद अब हम चलना चाहेंगे, हमारे साथ कवित्री जुड़ी हैं संतोष गर्ग जी। संतोष गर्ग जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। धन्यवाद आदरणीय सुरेश पुष्पाकर जी। बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। आप हर महीने लगातार संगोष्ठियां करवा रही हो, हम सबको जोड़ के रखते हो। और मैं अपने चंद शब्द बोलना चाहूंगी। नाते, सिर्फ तुम हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे देखते हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे देखते हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे सुनते हो। एक तुम ही तो हो, एक तुम ही तो हो जो मुझे कुछ कहने का अवसर देते हो। एक तुम ही तो हो जो मुझे कुछ कहने का अवसर देते हो। तुम ही तो हो, तुम ही तो हो जो इन चश्मों से बहती धारा के साक्षी हो। तुम ही तो हो जो इन चश्मों से बहती धारा के साक्षी हो। हाँ, एक तुम हो, हाँ एक तुम हो जो लग जाते हो मेरे सीने से। तृप्त हो जाती हूँ मैं, फिर कुछ भी पाना शेष नहीं रह जाता। तुम्हारी चाहत में छिपे हुए हैं, तुम्हारी चाहत में छिपे हुए हैं सभी रिश्तों के पूर्ण रूप, सभी रिश्तों के पूर्ण रूप। बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे। बहुत बढ़िया बहुत जी, बहुत खूबसूरत बढ़िया, बहुत बहुत संतोष गर्ग खूबसूरत। जी, आपने जो हमारे साथ बहुत अच्छा। रचना मंच पर साझा की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवि जुड़े हैं प्रदीप सेठ सलीम जी। प्रदीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। धन्यवाद सर। मैं भी उनकी बात में बात जोड़ना चाहूंगा कि आप जोड़े रखते हैं सबको, आपको इसका श्रेय जाता है। पहले मैं 4 पंक्तियां
मैं विषय को बदलते हुए थोड़ा सा मौसम को सुहावना करते हुए पढ़ना चाहूंगा। मेरे लिए मंदाकिनी बनकर चली आओ, शाखों से छन के चांदनी बनकर चली आओ। मैं आपके बिन धूप में तपता सा मरुथल हूँ, आकाश से बरखा ऋतु बनकर चली आओ। मेरे लिए मंदाकिनी बनकर चली आओ। एक छोटी गजल। तुम्हारे प्यार की खातिर खिलौना बन तो जाऊं मैं, तुम्हारे प्यार की खातिर खिलौना बन तो जाऊं मैं, मगर ये जिंदगी कमबख्त पुर्जा है मशीनों का। वाह। जिन्हें दो वक्त फाकों ने दौड़ाया है शहर भर में, जिन्हें दो वक्त फाकों ने दौड़ाया है शहर भर में, उन्हें फुर्सत कहाँ दीदार हो अब मैं जबीनों का। लड़कपन नौजवानी फिर जहां पीरी गुजारी है, लड़कपन नौजवानी फिर जहां पीरी गुजारी है, वहां खारिज तसव्वुर है मोहब्बत का हसीनों का। तुम्हारे प्यार की खातिर खिलौना बन तो जाऊं मैं, मगर ये जिंदगी कमबख्त पुर्जा है मशीनों का। किनारों पर सुना है रोज ही महफिल मुबारक है, नहीं कोई खबर लेता तला तुम के सफीनों का। भंवर के या झंझावात के किनारों पर सुना है रोज ही महफिल मुबारक है, नहीं कोई खबर लेता तला तुम के सफीनों का। कहीं पर शम्स सूरज, कहीं पर शम्स बख्शा और कहीं रातें अंधेरी दी। ये नाइंसाफ जारी है जमाने से ज़हीनों का, ये नाइंसाफ जारी है जमाने से ज़हीनों का। धन्यवाद। थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद प्रदीप धन्यवाद। सेठ जी, आपका इस मंच पर हमारे साथ अपनी रचना साझा करने के लिए। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे साथ कवित्री जुड़ी हैं शिल्पा गुप्ता जी। शिल्पा गुप्ता जी, इस मंच पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद पुष्पाकर जी। मैं आज की कविता का शीर्षक है तुम ही तो हो। मेरे सर पर छत, मेरे सर पर छत, होठों पर मुस्कुराहट, हर दर्द का मलहम, खुशी का मतलब तुम ही तो हो। मेरे सर पर छत, होठों पर मुस्कुराहट, हर दर्द का मलहम, खुशी का मतलब तुम ही तो हो। तुम ही तो हो जिसने जीवन दिया, तुम ही तो हो जिसने जीवन दिया, जीवन जीने का साहस दिया। कठिनाइयां आएंगी जाएंगी, कठिनाइयां आएंगी जाएंगी, दृष्टिकोण दिया, संस्कारों की धरोहर और जीवन दर्शन दिया। तुम ही क्या तो हो, बात है। तुम ही तो हो, तुम ही तो हो जिसने हंसना सिखाया, तुम ही तो हो जिसने हंसना सिखाया। रीस और ईर्ष्या त्याग कर, रीस और ईर्ष्या त्याग कर संतोष करना सिखाया। अंधेरा कितना ही गहरा हो, अंधेरा कितना ही गहरा हो, आशा का दीपक जलाया। चलना सिखाया, उड़ना सिखाया, चलना सिखाया, उड़ना सिखाया, गिरकर संभलना सिखाया। तुम ही तो हो जिसने जीना सिखाया। माँ, हाँ तुम ही तो हो, बस तुम ही तो हो। धन्यवाद। क्या बात, क्या बात है, क्या बात है। बहुत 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 उम्दा, धन्यवाद आपका। बहुत उम्दा। आप इस भावुकता भरे क्षणों को हम महसूस कर पा रहे हैं शिल्पा जी, जिस तरह से आपने अपनी रचना रखी और भावुक भी हुए ये कहते कहते माँ के ऊपर जो कविता आपने कही। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसके बाद मैं चलना चाहूंगा, हमारे साथ शायर जुड़े हैं साहिल सिंह जी। साहिल सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच बहुत बहुत धन्यवाद पुष्पाकर जी। जी, तो सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। बहुत लंबे वक्त से बाद ये महफिल जमी है, तो ज्यादा वक्त न लेते हुए बगैर किसी तमहीद के गजल का मतला देखें। सहरा में बरखा से आस लगी है, सहरा में बरखा से आस लगी है, हमें आज पानी की प्यास लगी है। सहरा में बरखा से आस लगी है, हमें आज पानी की प्यास लगी है। वाह। शेर देखें। न सूरज न चंदा कोई इसका अपना, न सूरज न चंदा कोई इसका अपना, हर शाम थोड़ी सी उदास लगी है। शाम का समय जो होता है, न सूरज होता है न चांद, न सूरज न चंदा कोई इसका अपना, हर शाम थोड़ी सी उदास लगी है। शेर देखें। छोटी से छोटी चीज भी उसकी, मुझे अपनी आवाज सुनाई दे रही है सर, म्यूट कर लीजिए जिसका भी माइक खुला हुआ है शायद। छोटी से छोटी चीज भी उसकी, मुझे तो बहुत ही खास लगी है। छोटी से छोटी चीज भी उसकी, मुझे तो बहुत ही खास लगी है। और ये खास शेर। सबके लिए पाँव में कांटा चुभा था, सबके लिए पाँव में कांटा चुभा था, हमारे तो दिल में फांस लगी है। सबके लिए तो दिल, पाँव में कांटा चुभा था, हमारे तो दिल में फांस लगी है। मेरी खुशी देख कोई तो जल रहा है, मेरी खुशी देख कोई तो जल रहा है, बड़ी जोर से मुझको धांस लगी है। मेरी खुशी देख कोई तो जल रहा है, बड़ी जोर से मुझको धांस लगी है। और ये मक्ते का शेर देखें। साहिल पर तो ये रब की मेहर थी, साहिल पर तो ये रब की मेहर थी, सख्त जमी भी नरम घास लगी है। साहिल पर तो ये रब की मेहर थी, सख्त जमी भी नरम घास लगी है। सहरा में बरखा से आस लगी है, हमें आज पानी की प्यास लगी है। बहुत बहुत धन्यवाद। वक्त है तो पुष्पाकर जी एक गजल और, नहीं तो जी। मैं विराम लेता हूँ। स्वागत है जी, आपका। बहुत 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 धन्यवाद। गजल का मतलब देखें। आंखों में उसकी सैलाब रखा था, आंखों में उसकी सैलाब रखा था, हमने हर आंसू का हिसाब रखा था। आंखों में उसकी सैलाब रखा था, हमने हर आंसू का हिसाब रखा था। सवाल मेरा पूरा भी न होने पाया था, सवाल मेरा पूरा भी न होने पाया था, तब तक लबों पर जवाब रखा था। सवाल मेरा पूरा भी न होने पाया था, तब तक उन लफ्जों पर जवाब रखा था। खास शेर। बड़ी तमन्ना थी जिसका दीदार करने की, बड़ी तमन्ना थी जिसका दीदार करने की, उस रुख पर जाने क्यों हिजाब रखा था। बड़ी तमन्ना थी जिस रुख का दीदार करने की, उस रुख पर जाने क्यों हिजाब रखा था। एक मुद्दत बाद खोली वो किताब मैंने, एक मुद्दत बाद खोली वो किताब मैंने, जिसमें एक सूखा हुआ गुलाब रखा था। एक मुद्दत बाद खोली वो किताब मैंने, जिसमें एक सूखा हुआ गुलाब रखा था। ये आशिकों को ना जाने क्या हो गया आज, एक अलग पस मंजर। ये आशिकों को न जाने क्या हो गया आज, इजहार के वक्त हाथ में तेजाब रखा था। ये आशिकों को न जाने क्या हो गया आज, इजहार के वक्त हाथ में तेजाब रखा था। वो हकीकत की दहलीज छूने वाला है, वो हकीकत की दहलीज छूने वाला है, बरसों से दिलों में जो ख्वाब रखा था। वो आज हकीकत की दहलीज छूने वाला है, बरसों से दिल में जो ख्वाब रखा था। और ये मक्ते का शेर देखें। दिल्ली शहर ही वो शहर था साहिल, दिल्ली शहर ही वो शहर था साहिल, जहां हर बाम पर एक महताब रखा था। दिल्ली शहर ही वो शहर था साहिल, जहां हर बाम पर एक महताब रखा था। आंखों में उसकी सैलाब रखा था, हमने हर आंसू का हिसाब रखा था। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बढ़िया। साहिल सिंह जी। आपने जो अपनी बहुत रचनाएं, बहुत धन्यवाद। अपनी जो गजलें, हाँ, हमारे मंच पर साझा की, आप उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे साथ मंच पर कवित्री जुड़ी हैं नीतू गर्ग जी। नीतू गर्ग जी, आपका इस मंच पर बहुत बहुत स्वागत है।
नीतू जी तक शायद मेरी आवाज नहीं जा रही, तो ओके। तो इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवि जुड़े हैं विकास ग्रोवर जी। विकास ग्रोवर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। बहुत धन्यवाद सर। आज की मेरी कविता का शीर्षक है साया। अपना साया भी कहाँ अपना होता है, अपना साया भी कहाँ अपना होता है, देख अंधेरा पहले यही जुदा होता है। हो उजाला या घोर अंधेरा, हो उजाला या घोर अंधेरा, ये साथ नहीं होता। अहम मेरे की तरह ये कहाँ मेरा होता है। वो दिखता तो है मेरी तरह पर रंगीन नहीं होता, वो दिखता तो है मेरी तरह पर रंगीन नहीं होता। रंग बदलते मेरे किरदार से ये तो जुदा होता है। स्याह है पर अच्छा है, स्याह है पर अच्छा है, रंग नहीं कोई इसका। वजूद मेरे की तरह ये कहाँ रंग बदलता है। हर शाम मिलता है मुझे, हर शाम मिलता है मुझे, बैठता भी है मेरे साथ। सोच मेरी की तरह ये कहाँ भटकता है। कभी बहुत बड़ा कभी बोना होता, कभी बहुत बड़ा कभी बोना होता। अकड़ मेरी की तरह ये कहाँ अड़ा होता है। आंखें बंद करूं तो नहीं दिखता साथ मेरे, आंखें बंद करूं तो नहीं दिखता साथ मेरे। गरूर मेरे की तरह ये कहाँ दिखता है। बड़ा चढ़ा के बातें अपनी मैंने इससे करी हजार, मुस्कुराता भी नहीं पर उदास भी कहाँ होता है। सुनता तो है हर बात मेरी, पलट के देता नहीं जवाब। सुनता तो है हर बात मेरी, पलट के देता नहीं जवाब। आत्मा मेरी की तरह ये कहाँ कचोटता है ये सच्चा दोस्त मेरा पर नहीं है आईना, है ये सच्चा दोस्त मेरा पर नहीं है आईना। देख के खुद को जिसमें संवरना होता है, अपना साया भी कहाँ अपना होता है। देख अंधेरा पहले यही जुदा होता है। बहुत सुंदर। बहुत बहुत धन्यवाद आपका विकास ग्रोवर जी, आपकी रचना हमारे साथ इस मंच पर साझा करने के लिए। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कविता जुड़ी है गीता गंगोत्री जी। गीता गंगोत्री जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। नमस्ते सबको, मंच को प्रणाम करते हुए। समय कम है इसलिए आज की मेरी जो रचना है वो एक विरह रचना है, विरह गीत है। मैं तरन्नुम में गाना चाहूंगी पुष्पाकर सर। जी, स्वागत। तुम बिन जीवन ऐसे बीते पर नहीं ने तरुवर हो कोई। तुम बिन जीवन ऐसे बीते पर नहीं ने तरुवर हो कोई। सांसें ऐसे बिखर रही है मरने वाला सावन कोई। सांसें ऐसे बिखर रही है मरने वाला सावन कोई। सूरज तरस रहा है किरण को, सूरज तरस रहा है किरण को। अंधियारे ने निराशा बोई। सर्द हवाएं रूखी है इतनी, बुझने वाला आज है कोई।
सर्द हवाएं रूखी है इतनी, बुझने वाला आज है कोई, सांसें ऐसे बिखर रही है, मरने वाला सावन कोई, बीच भंवर जज्बात की नैया, जाने कहाँ है मेरा खेवैया, अब तो मांझी डूबे रहा है, अब तो मांझी डूबे रहा है, आह से बची ना बात ही कोई, अब तो मांझी डूब रहा है, आह से बची ना बात ही कोई, सांसें ऐसे बिखर रही है, मरने वाला सावन कोई, एहसासों के कमल मुरझाए, भौरे ताने दे दे जाए, कलियों का अब साथ नहीं है, गीत गजल गाए क्यों कोई, चाहो तो फिर वन झूमे, कलियां मेरी सेज को चूमे, गीत गजल जर्रा जर्रा गाए, बस कि तू जो सामने आए, जीना चाहूं तुम संग अभी भी, मरने की जल्दी नहीं कोई, तुम बिन जीवन ऐसे बीते, तुम बिन जीवन ऐसे बीते, वर्णहीन तरुवर हो कोई। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका बहुत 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 सुंदर। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत उम्दा, विरह पर आपकी जो बहुत उम्दा। कविता आपने तरन्नुम में गाकर इस मंच पर हमारे साथ साझा की। गीता जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके साथ ही मैं सभी कवियों से इस आज के कार्यक्रम के समापन की आज्ञा चाहूंगा।